वो ओड़ता है वो ओड़ता है चादर आकास का और बिछाता है धारा की दरी मौसम दर मौसम तपता भीकता और ठिठोरता आस लिए वो हभी एक दिन अपने घर में पूरे परिवार के साथ जरूर सुकून से सोएगा उसकी आदत खराब है उसकी आदत खराब है वो शहर नहीं गया यहीं गाओं का होकर रह गया मिट्टी में संता गया वीजों को वोता गया फसलों को काड़ता गया सुख दुख सुख दुख क्यारियों के साथ अनमना सा बाड़ता गया उसकी आदत खराब है वो शहर नहीं ग क्योंकि सब कुछ बदल चुका है अपकी सांग को नहीं मिल पाता है जो से मिलना चाहिए कि अब बच्चों को वह शहर जरूर भेजेगा अपनी खराब आदत से उन्हें खराब नहीं होने देगा वैसे भी एक पसर अनाज से कुछ पसर ही निकलता है रोटिया कैसे तोड़े सुक्षी मुश्किल से चूला जलता है सुना है शहर में मिट्टी भी सोने के भाव बिक्ती है यह जो कलुआ कुटा गली-गली भटकता है जूठन के लिए वहां महंगी गाड़ी में घूमता है वह एक दिन वह एक दिन वह भी बच्चों के बुलाने पे सुक्का दिन देखेगा अपने बच्चों को शहर जरूर भेजेगा अपने बच्चों को शहर जरूर जरूर जर ऐसे मैंने उसको कोशिस किया है कि बूढे बर्गत की उचाई पर बैठा गिद्ध योजना बना रहा था उसे कुछ नया सूजा वह जट से नीचे उतरता प्रांत रूपी टहनियों पर बने घोसलों में कुछ फुस-फुसाता आगे बढ़ता गया सबसे नीचे गवरईयों और गिलहरी को भी वक कुछ बोल फिर से उपर शिर्ष पर जा बैठा कुछ देर बाद कौवे कोयल नीलकंट के साथ सबी पक्षी मितरता और उन्नती की भासा छोड चिलाने लगे सिर्फ अपनी बोली भासा में यहां वारतालाब कम चीखे और द्व सबसे पहले द्वनी की मार से गौरईया नीचे टपक पड़ी गिद्ध की आखों में चमक आ गई वह फिर से एक बार नीचे उतरने लगा और एक अंतिम्रचना छोटी सी होती है कि मुझे कुछ कहना है मुझे कुछ कहना है यह जरूरी है मेरे और तुम्हारे बिगड़ते रिष्टे को लेकर मुझे पता है मुझे पता है तुम नहीं सुनोगी मेरी बात क्योंकि मैं भी आज तक नहीं सुनते आया जब तुम कहती थी अपनी बात यह सिलसिला चलता रहा मैं बहरा बना फिरता रहा आज मैं चीख रहा हूँ आज आज मैं चीख रहा हूँ अफसोस तुम्हारी चीखों ने ही तुम्हें भी बहरा बना दिया काश काश मैंने निवेदन के हौले स्वर में सुनी होती तुम्हारी बात और समझने की कोशिस करता क्या होना चाहिए तुम्हारे और मेरे बीच में न तुम अपने चीखों में गुम होती और न मुझे छटपटा कर ऐसे चीखना पड़ता सुनो मुझे कुछ कहना है मुझे कुछ कहना है